You are listening to Radio Udaan, Radio Udaan, Radio Udaan, a flight of life. For more information, log on to www.radioudaan.com. Happy listening. Hello, दोस्तों. Are you looking for positivity and enthusiasm in life? Then don't worry. This brand new show called Inspirational Wings is just and just for you. So guys, to enjoy this beautiful ride with your own RJ Divya, don't forget to tune us every Thursday 9 to 10 only on Radio Udaan. आप सुन रहे हैं Inspirational Wings RJ Divya के साथ. गुड इवनिंग, नमस्ते एंड सत श्री अकाल. मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त आरजे दिव्या शर्मा और आप सुन रहे हैं इंस्पिरेशनल विंग्स ओनली ऑन रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ. तो दोस्तों, आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट. बट इवन इफ यू आर नॉट फीलिंग अप, देन डोंट वरी, I have brought this inspirational ride just to make you feel up, positive and enthusiastic. So now, let us move forward towards our very first segment. In this segment, we are going to talk about a moral story. The title of our first story is Testing for Gossip. Testing for Gossip. In ancient Greece, Socrates was reputed to hold knowledge in high esteem. One day, an acquaintance met the great philosopher and said, "Do you know what I just heard about your friend?" He said, "Do you know what I just heard about your friend?" "Hold on a minute," Socrates replied. "Before telling me anything, I would like you to pass a little test." It's called the triple filter test. जी हाँ फ्रेंड्स, द नेम ऑफ द टेस्ट इज ट्रिपल फिल्टर टेस्ट. ट्रिपल फिल्टर, दैट्स राइट, सोक्रेटिस कंटिन्यूड. बिफोर यू टेल और टॉक टू मी अबाउट माई फ्रेंड, इट माइट बी अ गुड आइडिया टू टेक अ मोमेंट एंड फिल्टर व्हाट यू आर गोइंग टू से. दैट्स व्हाई आई कॉल इट द ट्रिपल फिल्टर टेस्ट. द फर्स्ट फिल्टर इज ट्रूथ. द फर्स्ट फिल्टर इज ट्रूथ. हैव यू मेड एब्सोल्यूटली श्योर दैट व्हाट यू आर अबाउट टू टेल मी इज ट्रू? क्या आपको यकीन है कि जो भी आप मुझे बताने जा रहे हैं वो सही है, सच है? "No," the man said. "Actually, I just heard about it and I just thought to tell you." "All right," said Socrates. "So, you don't really know if it's true or not?" "Anyways, now, let us try the second filter, the filter of goodness."
is what you are about to tell me about my friend something good? Socrates again said, is what you are about to tell me about my friend something good? No, on the contrary. So, Socrates continued, you want to tell me something bad about him, but you are not certain it's true. You may still pass the test through, because there is one filter left, the filter of usefulness, the filter of usefulness. Is what you want to tell me about my friend going to be useful to me? He said, is what you want to tell me about my friend going to be useful to me? No, not really. Well, continued Socrates, if what you want to tell me is neither true nor good nor even useful, why tell it to me at all? तो दोस्तों मॉरल तो आपको समझ आ ही गया होगा कि हम अक्सर कुछ बातें सुन के बिना समझे कि वो सच हैं भी कि नहीं, या फिर जिन्हें हम बताने जा रहे हैं उनको इसका फायदा है या नहीं है उन्हें बता देते हैं। तो दोस्तों अगली बार जब भी आप कोई भी बात सुने तो पहले ट्राई टू पास दीज थ्री फिल्टर्स, फिल्टर ऑफ ट्रूथ, फिल्टर ऑफ यूजफुलनेस एंड फिल्टर ऑफ गुडनेस। तो दोस्तों ये थी स्टोरी टेस्टिंग फॉर गॉसिप। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और चलते हैं अगले सेगमेंट की ओर, बट बिफोर दैट वी हैव टू टेक अ म्यूजिकल ब्रेक। तो मिलती हूँ मैं आपको जस्ट आफ्टर दिस ब्रेक। स्टे ट्यून्ड एंड कीप लिसनिंग इंस्पिरेशनल विंग्स। इकलौता मेरा दिल था, बोला वाला सिंपल था, तुझसे मैं टकराया, सर फिरा हो गया, मुझे प्यार लगा जो तुझे लगा भाई चारा, अरमान तो जागे मैं मगर सो गया। बंदी मुसीबत पीछे पड़ी है, नौकरी है करने को दिल नहीं है मगर करे जाओ।
अब मुरझाया सा जैसे कोई फूल हूँ, पहले था बंदा कितना काम का, खाली रिफिल जैसा अब फिजूल हूँ। रातों को काउंसलिंग कैफे सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। इस शो में आप किसी भी इश्यू या प्रॉब्लम, चाहे पर्सनल हो या प्रोफेशनल, भी जानकारी काउंसलिंग पा सकते हैं हमारे आरजे डॉक्टर घनश्याम असरगानी से। एवरी वेडनेसडे 7 to 8 PM एंड रिपीट ऑन एवरी थर्सडे फ्रॉम 2 to 3 PM। यू कैन ऑल्सो कॉन्टेक्ट अवर आरजे, हिज कॉन्टेक्ट नंबर इज 07709468077। और आप इन्हें ईमेल भी कर सकते हैं, इनका आईडी है azurdhani.ganshyam@gmail.com। फॉर मोर डिटेल्स डोंट फॉरगेट टू विजिट अवर वेबसाइट www.radiouran.com। इंस्पिरेशनल विंग्स आरजे दिव्या के साथ। वेलकम बैक दोस्तों, वी हैव रीच्ड द सेकंड सेगमेंट एंड इन दिस सेगमेंट लेट अस टॉक अबाउट अनदर स्टोरी, अनदर मॉरल स्टोरी। And our title of this story is The Mouse Trap. The Mouse Trap. A mouse looked through the crack in the wall to see the farmer and his wife open a package. What food might this contain? The mouse wondered. What food might this contain? The mouse wondered for long. He was devastated to discover it was a mouse trap. Retreating to the farmyard, the mouse proclaimed the warning. There is a mouse trap in the house. There is a mouse trap in the house.
the chicken clucked and scratched, raised her head and said, "Mr. Mouse, I can tell this is a grave concern to you, but it is of no consequence to me. I cannot be bothered by it." The mouse turned to the pig and told him about it. "There is a mouse trap in the house," he yelled again. "There is a mouse trap in the house." The pig sympathized but said, "I am so sorry. I am so very sorry, Mr. Mouse. But there is nothing I can do about it but pray. Be assured you are in my prayers." From the pig, now the mouse turned to the cow and said, "There is a mouse trap in the house. There is a mouse trap in the house." The cow said, "Whoa, Mr. Mouse, I am sorry for you, but it's no skin off my nose." So the mouse returned to the house, head down and discouraged, to face the farmer's mouse trap alone. That very night, a sound was heard through the crack in the wall. The sound was of a mouse trap catching its victim. Farmer's wife rushed to see what was caught. In the darkness, she did not see it was a venomous snake whose tail the trap had caught. The snake bit the farmer's wife. The farmer rushed her to the hospital and she returned home with a fever. Everyone knows you treat a fever with fresh chicken soup. So the farmer took his hatchet to the farmyard for the soup's main ingredient. But his wife's sickness continued. So friends and neighbors came to sit with her around the clock. To feed them, the farmer butchered the pig. The farmer's wife did not get well. She died. So many people came for her funeral. The farmer had the cow slaughtered to provide enough meat for all of them. The mouse looked upon it all from his crack in the wall with great sadness. So, dosto, the next time you hear someone is facing a problem or difficulty and think it doesn't concern you, remember, when one of us is threatened, we are all at risk. We are all involved in this journey called life. We must keep an eye out for one another and make an extra effort to encourage one another. Each of us is a vital thread in another person's tapestry. तो दोस्तों ये थी स्टोरी द माउस ट्रैप और इसका मॉरल यही मिलता है कि द नेक्स्ट टाइम यू हियर समवन इन डिफिकल्टी पेन थिंक अबाउट इट बिकॉज वी ऑल आर इन द सेम जर्नी एंड वी शुड ऑलवेज हेल्प ईच एंड अदर इन दिस लाइफ
We are all involved in this journey called life. We must keep an eye out for one another and make an extra effort to help and encourage others. तो दोस्तों इसी encouraging नोट पे बढ़ते हैं आगे और चलते हैं अगले सेगमेंट की ओर. तो ये थी स्टोरी द माउस ट्रैप. मिलती हूँ मैं आपको इस ब्रेक के उस पर. स्टे ट्यून्ड, कीप मोटिवेटिंग एंड कीप इंस्पायरिंग. कैसे तेरी खुद गर्जी ना धूप चुने ना छाओ. कैसे तेरी खुद गर्जी किसे ठोर टिके ना पाओ. कैसे तेरी खुद गर्जी ना धूप चुने ना छाओ. कैसे तेरी खुद गर्जी किसे ठोर टिके ना पाओ. बन लिया अपना पैगंबर, कर लिया तू सात समंदर, फिर भी सूखा मन के अंदर क्यों रहेगा. कैसी तेरी खुद वर्जी तुझे प्रीत पुरानी मिसरी. मस्त माला मस्त कलंदर, तू हवा का एक बवंडर, बुझ के यूं अंदर ही अंदर क्यों रहेगा. Have a question for you. Add any numerical sign in between 4 and 5. Answer should be more than 4 and less than 5. Oh my god. What it could be? 4 plus 5, 9. 5 minus 4, 1. Can you tell me? Ah, yeah, I got it. It's 4.5. Which is less than 5, more than 4.
Yes, friend. Yes, friend. If you are also struggling with that reasoning, now don't worry. Because we have brought a show called Mrs. Confusion, जो दूर करेगा आपकी confusion को. तो तैयार हो जाइए सुनने के लिए रेडियो उड़ान पर रविवार रात 10 से 11 only and only on रेडियो उड़ान. आप सुन रहे हैं इंस्पिरेशनल विंग्स आरजे दिव्या के साथ. तो दोस्तों पहुंच चुके हैं हम थर्ड सेगमेंट में और आप जानते ही हैं यहाँ पे बात होगी कुछ मोटिवेशन करेज डिटर्मिनेशन एंड इंस्पिरेशन की. सही समझे आप. आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट अनदर इंस्पिरेशनल स्टोरी ऑफ अनदर पर्सन एंड टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट एन इंस्पायरिंग स्टोरी ऑफ साइवल मिल्स. साइवल मिल्स दोस्तों दिस स्टोरी इज अबाउट लिविंग लाइफ टू द फुलेस्ट विद लॉक्ड इन सिंड्रोम. At 26 years old, Saival Mills had a great life. He had always been a high achiever, successful in both sports and academics. He was good at everything he was doing. He had recently earned a medical degree and looked forward to a great future ahead. But it all changed on December 8th, 2000. Only a couple of days away from finishing his hospital internship, he was driving to go to see his girlfriend and got into an accident. When he woke up in the hospital, he found himself unable to move. Even though he was completely conscious, he wasn't able to move any muscle in his body except for his eyes. Really, it was like a nightmare come true. You know friends, nobody was aware that he was conscious until he laughed at a cartoon his sister showed him. He was diagnosed with locked-in syndrome and started learning how to communicate with his eye movements using a spelling chart. और दोस्तों पता है आपको हिज फर्स्ट सेंटेंस वॉज लव यू मॉम. लव यू मॉम एंड यू वॉन्ट बिलीव इट टुक हिम 20 मिनट्स टू स्पेल आउट. आफ्टर 2 years ऑफ फिजिकल थेरेपी ही रिगेन्ड द एबिलिटी टू मूव हिज लेफ्ट थंब. With a gadget he invented himself, he managed to type out his first inspirational book, titled, This Too Shall Pass. This Too Shall Pass. तो दोस्तों और भी बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं इनकी लाइफ में जो कि आप सभी जानना चाहेंगे, पर एक म्यूजिकल ब्रेक तो बनती है ना. तो मिलती हूँ मैं आपको इस म्यूजिकल ब्रेक के उस पर. तो आप बिल्कुल यहीं रहिए अगर आप चाहते हैं कि आप और भी बेहतरीन चीजें जान सकें सेवल मिल्स के बारे में. तो दोस्तों मिलती हूँ मैं आपको. कीप मोटिवेटिंग एंड कीप इंस्पायरिंग. सी यू आफ्टर दिस म्यूजिकल ब्रेक.
जगह ताजमहल के बीचों बीच एकदम केंद्र में है। यहीं सोई है वो। ये कब्र है मुमताज महल की और बगल वाली कब्र है उनके बेहद प्यार करने वाले शौहर शाहजहां की। हमारी सांस्कृतिक विरासत। संपूर्ण पृथ्वी लोक में सर्वश्रेष्ठ स्थान है भारत, और भारत में सर्वश्रेष्ठ स्थान है श्री बद्री धाम, जहाँ पर स्वयं श्री नारायण हर पल हर घड़ी विराजमान रहते हैं। जानना चाहते हैं इस सबके बारे में? जी हाँ दोस्तों, जुड़ जाइए मेरे यानी गीता सुमन के साथ शो भारत दर्शन में हर शुक्रवार शाम 7-8 सिर्फ और सिर्फ रेडियो उड़ान पर, और मेरे साथ कीजिए संपूर्ण भारत की यात्रा भारत दर्शन में, और जानिए अपनी धरोहर
अपनी विरासत, अपने पर्यटन एवं धार्मिक स्थल को सिर्फ और सिर्फ रेडियो उड़ान पर। तो बात चल रही है इंस्पिरेशनल स्टोरी की और आज हम बात कर रहे हैं मिल्स की। तो हम थे पिछले सेगमेंट में, आफ्टर टू इयर्स ऑफ फिजिकल थेरेपी ही रिगेन्ड द एबिलिटी टू मूव हिज लेफ्ट थंब विद अ गैजेट ही इन्वेंटेड हिमसेल्फ। ही मैनेज्ड टू टाइप आउट हिज फर्स्ट इंस्पिरेशनल बुक टाइटल्ड दिस टू शैल पास। तो बढ़ाते हैं आगे स्टोरी को और चलते हैं और महत्वपूर्ण चीजों की ओर। ही हैज सिंस ऑल्सो मैनेज्ड टू रिगेन मूवमेंट इन हिज नेक, लेफ्ट आर्म एंड पार्शियल मूवमेंट इन हिज लेग्स। इन द ईयर 2009, सिवल कंप्लीटेड अ 350 माइल बाइक राइड अक्रॉस साउथ अफ्रीका ऑन अ स्पेशली adapted quad bike for charity. He also scuba dives as a hobby and has written another book called The Truth About Wheels. The Truth About Wheels. Dosto, it wasn't at all easy in the hospital when he discovered that he was unable to move a single muscle. He had locked in syndrome, the condition made famous by the diving bell and the butterfly, in which a person is completely conscious yet unable to move anything except his eyes. All I could hear was the sound of the different machines keeping me alive. And when I fell asleep, I had terrible recurring dreams, Dr. Mills recalled to the Daily Mail. I remember thinking, this cannot be forever. Please, don't let this be forever. In the decade since, although Dr. Mills has not completely recovered from the condition, he has defied all of his doctor's expectations. After 2 years of physical therapy, he regained movement in his left thumb, which he used to write an account of his story, This Too Shall Pass. Now, after many years of physical therapy as well as experimental stem cell transplants, Dr. Mill can turn his head, move his left arm, and has a slight range of motion in his legs. And he has proven that his disabilities don't have to stop him from doing anything he wants to do. I want to convince the medical world there is no such thing as a hopeless case, Dr. Mills said. If you lose hope, you have lost your chance for a better future.
दोस्तों बिल्कुल सही कहा, एक बार फिर से मैं दोहराना चाहूंगी क्या कहा मिल्स ने, डॉक्टर मिल्स ने, आई वॉन्ट टू कन्विंस द मेडिकल वर्ल्ड देयर इज नो सच थिंग एज अ होपलेस केस. इफ यू लूज होप यू हैव लॉस्ट योर चांस फॉर अ बेटर फ्यूचर. Dr. Mills is currently working as a motivational speaker. तो दोस्तों ये थी स्टोरी लिविंग लाइफ टू द फुलेस्ट विद लॉक्ड इन सिंड्रोम, साइफल मिल्स, इंस्पायरिंग स्टोरी ऑफ साइफल मिल्स हु ओवरकेम हिज डिफिकल्टीज, हिज डिसेबिलिटीज, रोट बुक्स एंड इज नाउ अ मोटिवेशनल स्पीकर. तो बढ़ते हैं इस मोटिवेशनल नोट से आगे और चलते हैं लास्ट सेगमेंट की ओर. तो दोस्तों मिलती हूँ मैं आपको फिर से एक बार म्यूजिकल ब्रेक के उस पर. आप बने रहिए, पानी वगैरह पी आइए, नहीं तो म्यूजिकल ब्रेक तो एंजॉय करिए क्योंकि मैं भी कर रही हूँ. तो मिलती हूँ मैं आपको इस ब्रेक के उस पर. तो दोस्तों स्टे ट्यून्ड. मुझका ये हार है कैसी,
खास है, कुछ पास है, कुछ अजनबी एहसास है। सुनने के लिए अपने नाम के साथ गीत का नाम हमें मेल करें vinodgupta146@gmail.com। तो सुनना ना भूले हर मंगलवार शाम 7 से 8 पुनः प्रसारण, हर बुधवार दोपहर 2 से 3। हेलो फरमाइश। तो दोस्तों, अब हम पहुंच चुके हैं लास्ट सेगमेंट में इस इंस्पिरेशनल राइड की। शो तो चल रहा है आपका अपना इंस्पिरेशनल विंग्स ओनली ऑन रेडियो उड़ान, अ फ्लाइट ऑफ लाइफ। तो अब समय और नहीं रहा कि मैं आपसे काफी बात कर सकूं, पर मुझे दोस्तों पूरी उम्मीद है कि आपको ये शो पसंद आ रहा होगा। पर अगर नहीं भी आ रहा तो प्लीज मुझे लिख के भेजिए ताकि मैं इस शो को और बेहतरीन बना सकूं। आप अपने व्यूज, आइडियाज या फिर कोई भी फीडबैक्स हमारी वेबसाइट पे ड्रॉप इन कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.radioudaan.com। तो दोस्तों, आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, हमारा पेज लाइक कर सकते हैं या फिर वहाँ पे फीडबैक्स ड्रॉप इन कर सकते हैं। हमारा URL है फेसबुक का www.facebook.com/radioudaan। और अंत में अगर आप स्काइप यूजर हैं तो हम स्काइप पे ऐड करना ना भूलिएगा। हमारा आईडी है रेडियो उड़ान। और आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं, माय ईमेल आईडी इज divya@radioudaan.com। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप मुझे फीडबैक्स और व्यूज देंगे ताकि मैं शो को और भी अच्छा बना सकूं, इंटरेस्टिंग बना सकूं। और एक और बात फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि ये शो मेनली 4 सेगमेंट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट सेगमेंट कंटेन्स अ मॉरल स्टोरी, देन सेकेंड सेगमेंट कंटेन्स ईदर अ मॉरल स्टोरी और अनदर एजुकेटिव स्टोरी, देन इन द थर्ड सेगमेंट वी टॉक अबाउट मोटिवेशन, करेज, डिटर्मिनेशन एंड इंस्पिरेशन। जी हाँ दोस्तों, वी टॉक अबाउट एन इंस्पिरेशनल स्टोरी ऑफ अ रियल हीरो, अ रियल पर्सनैलिटी। एंड इन अवर फोर्थ सेगमेंट वी रिज्यूम द सेम इंस्पिरेशनल स्टोरी ऑफ दैट हीरो। तो इस तरह हमारा ये शो चलता है। और लास्ट सेगमेंट में हम थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं, पर फिर भी अगर आपको लगता है कि मैं कोई अलग सा और सेगमेंट ऐड करूं तो प्लीज मुझे लिख भेजिए। या फिर अगर आपने कभी पढ़ा है कि नहीं
इंस्पिरेशनल पर्सनैलिटीज के बारे में तो प्लीज डू शेयर विद मी, क्योंकि आप भी चाहेंगे कि इन इंस्पिरेशनल स्टोरी को और भी लोग जाने। तो आई एम वेटिंग फॉर योर व्यूज। ऑन दिस नोट आई हैव टू टेक अ लीव। टेक केयर ऑफ योर सेल्फ। आई विल मीट यू द नेक्स्ट थर्सडे सेम टाइम 9 to 10 ओनली ऑन रेडियो उड़ान। स्टे ट्यून्ड। कमिंग अप नेक्स्ट इज अ डेट विद स्टेट विद आरजे ज्योति मलिक। कीप इंस्पायरिंग, कीप स्माइलिंग। मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त आरजे दिव्या। मिलूंगी मैं आपको अगली बार यही सेम टाइम। गुड लक एंड बेस्ट विशेस। अभी लास्ट सॉन्ग सुनना ना भूलिएगा। टेक केयर फ्रेंड्स। कोई रास्ता तन्हाइयों से होगा।
अब दिल का वास्ता, हम खुद ही खुद को अब तो कर देंगे लापता। जरा भोले से जानते हैं वैसे है न भाई कैसे यारियां।